तो दोस्तों ये है स्प्लेंडर, हीरो होंडा स्प्लेंडर। तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होता, जैसा किक मारता ना घर घर आवाज। जिनका बाइक है उन्होंने हमको फ़ोन किया, बोलते शायद पिस्टन टूट गया। उन्हें पिस्टन टूट गया, आपको जैसे मालूम हो आवाज़ करता है। तो दोस्तों अभी हम लोग सोचे जो टाइमिंग चेन ये सब निकालेंगे, ठीक है ना। जैसे हम लोग अभी घुमाते देखते हैं यहाँ पे स्टीयरिंग कोयल खुल गया है, ठीक है ना। स्टीयरिंग कोयल शायद खुल गया, ये तो टूट गया, ये आवाज़ करता है। तो अभी हम किक मारते हैं और आवाज़ कैसा आता है हम दिखाते हैं किक मार के। तो मारते हैं अभी किक, देखिए इसका साउंड थोड़ा नजदीक आओ। तो दोस्तों देखिए किक क्या हुआ, ऐसा आवाज़ करता है, ठीक है ना दोस्तों। चलो तो दोस्तों यहीं क्या प्रॉब्लम है, तो फटाफट से हम लोग खुलते हैं। हम लोग सोचे साथ कोई चीज़ टाइमिंग चेन का गड़बड़ हुआ, अभी मैग्नेट को निकालते हैं और देखते हैं क्या टूट गया या तो स्क्रू खुल गया। तो फटाफट से दोस्तों खुलते हैं।